व्यूअर्स, कैसे आप सब लोग। मैं इस्माइल यूनस बोल रहा हूं और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल क्रिक टॉक। सो टुडे मैं एनालिसिस दूंगा बिटवीन यस्टरडेज मैच बिटवीन मुल्तान सुल्तान एंड लाहौर कलंदर्स। सो ऑब्वियसली शाहीन शाह अफरीदी ने येट अगेन सेम गलती बार बार रिपीट की और शाहीन शाह अफरीदी वही गलती उसने रिपीट की जो पाकिस्तान वर्सेस न्यूजीलैंड की सीरीज में भी उसने ये चीज़ रिपीट की थी और इस सीरीज में भी उसने सेम चीज ही दोबारा रिपीट की थी। टॉस जीत के फिर उसने बॉलिंग करने का फैसला किया। अबे भाई, तुझे बात की समझ नहीं आ रही? इस बार लाहौर कलंदर्स की बॉलिंग वैसा परफॉर्म नहीं कर रही, तो बेहतर है कि आप टॉस जीत के पहले बॉलिंग करने का फैसला कर लें। बेशक जितने मर्जी रन कंसीड करने उतने कर लें। फिर जब सेकंड बैटिंग लाहौर कलंदर्स की आएगी, लाहौर कलंदर्स इजीली चेज करने में कामयाब हो जाएगी। अबे भाई, अपने आप को इतनी मुश्किल में क्यों डाल रहे हो? ये मेरा शाहीन शाह अफरीदी से सबसे अहम सवाल है, क्योंकि अगर आप लास्ट सीजन की बात करें, लाहौर कलंदर्स चाहे 170 180 रन का भी लाहौर कलंदर्स टारगेट डिफेंड करने का मौका मिल जाता था, वो डिफेंड कर लेते थे क्योंकि उस वक्त बॉलिंग अच्छा परफॉर्म कर रही थी। इस बार आप देखिए, शाहीन शाह अफरीदी की भी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है, हारिस रऊफ भी वैसी इतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं दे रहा, जमान खान भी इतना अच्छा बॉलिंग नहीं कर रहा। तो आप देखें, उस हिसाब से आप टॉस जीत के पहले आपको बॉलिंग करनी चाहिए। लेकिन अगर मैं लाहौर कलंदर्स की जरा टीम के बारे में बात करूं, या टीम शायद ज्यादा फरहान जल्दी आउट है, फखर जमान 42 रन की 36 बॉल्स पर। लेकिन मेरा यार फखर जमान से एक सवाल है कि भाई, आप हर शॉट को मिड विकेट मारने की कोशिश क्यों कर रहे हो? क्या आपको ये नजर नहीं आता कि ऑफ साइड स्ट्रेट आपने अगर आपने रन स्कोर करने हैं तो आपको डिफरेंट डिफरेंट शॉट्स खेलनी पड़ेगी। आपको कवर्स में भी शॉट खेलनी आने पड़ेगी। ऐसे नहीं होता कि आप बॉल मिड विकेट की है तो आप उसको समझे बॉल कवर किए, आप उसको मिड विकेट घसीट के मार रहे हैं। तो ये फखर जमान को सीखना पड़ेगा। जब तक फखर जमान ये चीज से नहीं सीखेगा ना, फिर उस चीज का कोई फायदा नहीं है। फिर वही लोग आपको टैग लगाते रहेंगे, चल गया तो चल गया, ना चला तो चांद तक या आसमान तक। लोग ये आपको ताने मारते रहेंगे। ये तो शुक्र करें, ये रसी वैंडर डुसन की वजह से ये रन हुए थे। अगर ये रसी वैंडर डुसन ये रन नहीं करता ना, तो मैं गारंटी करता ये मैच, ये 160 रन नहीं होते, उससे भी नीचे रन होने थे। चले अब हम मुल्तान सुल्तान के बारे में बात करते हैं। देखिए ऑब्वियसली मुल्तान सुल्तान का स्टार्ट इतना अच्छा नहीं रहा, 2 विकेटें जल्दी लूज कर गए थे। अब अच्छा, मैं एक बात बहुत अच्छी करना चाहता हूं कि अब जिस तरीके से रिजवान खेला था यार, आउटस्टैंडिंग इनिंग्स। आप देखें, अगर मोहम्मद रिजवान विकेट पे ना खड़ा होता है मैच वो इतना करीब नहीं लेके आता। आप देखें कितनी सेंसिबल तरीके से मोहम्मद रिजवान ने बैटिंग की है। बाउंड्री की जहां जरूरत थी बाउंड्री लगा रहा था, जहां सिंगल की जरूरत थी वो सिंगल ले रहा था, जहां डबल की जरूरत थी वो डबल ले रहा था। तो आप देखें मोहम्मद रिजवानी गेम अवेयरनेस कितनी अच्छी नजर आई। और मुझे ऐसे लग रहा था कि एक टाइम पे ये मैच लाहौर कलंदर्स के हाथ में होगा, लेकिन वही चीज लाहौर कलंदर्स की कहानी बार बार यही सेम होती हुई नजर आया। आप देखें, लिंडन ने अच्छी बॉलिंग की, सिर्फ 20 रन दिए और 2 विकेटें नहीं, उसने अच्छी बॉलिंग की थी। हारिस रऊफ अगेन वेरी पैथेटिक बॉलिंग। शाहीन शाह अफरीदी बहुत ही बुरी बॉलिंग की। फिर आप देखें जमान खान येट अगेन बहुत ही बुरी बॉलिंग की। अब मैं मैच से रिलेटेड अगर बात करूं, जब इफ्तिखार बैटिंग करने आया था और जब जमान खान उसको बॉलिंग कर रहा था, नॉर्मली आपको पता है ना कि जमान खान का जरा स्लिंगी एक्शन है। तो अगर आपके पास एक स्लिंगी एक्शन है तो आपको यॉर्कर एक्यूरेटली करनी चाहिए। अगर आपका स्लिंगी एक्शन है और उसके बावजूद आप सही तरह से अपने यॉर्कर्स को सही तरह से प्लेस नहीं कर रहे और आप टांग पे बॉल कर रहे हैं, तो फिर उस बॉलर का कोई फायदा नहीं है। और जमान खान डेथ ओवर स्पेशलिस्ट है, तो मुझे ऐसे लगा कि जमान खान ने उस हिसाब से इतनी जबरदस्त किस्म की बॉलिंग नहीं की थी और इफ्तिखार ने उसकी बॉलिंग का भरपूर फायदा उठाया। जाहिर बात है, इफ्तिखार लीग्स में तो बहुत ही अच्छा प्लेयर है, क्योंकि मुझे नहीं पता कि पाकिस्तान का प्रेशर नहीं होता इसलिए लीग्स में इतना अच्छा परफॉर्म कर लेता है। फिर मैं अगर एक और बात करूं, जब भी इंटरनेशनल लेवल पे जब इफ्तिखार खेल रहा होता है इंटरनेशनल बॉलर के अगेंस्ट,
फिर ये जाके स्ट्रगल करता है, क्योंकि इंटरनेशनल लेवल के बॉलर्स फेवरेट एरियाज में उसको बॉल नहीं करते। लीग्स में ये इसलिए चल जाता है क्योंकि लीग्स में आपको एक दो हल्के बॉलर मिल जाते हैं, वो आपको गंदी बॉलिंग करके आपको खुले रन्स दे देते हैं, जिसकी वजह से इफ्तिखार के लिए जो है ना बैटिंग आसान हो जाती है। तो उसकी वजह से इफ्तिखार को बहुत फायदा हुआ। और मैं एक और टेक्निकल बात करना चाहता हूँ कि देखिए, अगर आपने शॉर्ट पिच बॉलिंग करनी है, और सबसे मुझे शहीन की कप्तानी से रिलेटेड मैं बात करूंगा कि थर्ड मैन और फाइन लेग बाहर क्यों नहीं रखा हुआ आपने, जब आपको पता है कि ये स्लॉगिंग वाले ओवर्स होते हैं, आपको अपना फाइन लेग और थर्ड मैन पीछे रखना चाहिए, क्योंकि यू नेवर नो, टॉप एज लग सकते, कोई कैच का भी चांस आ सकता है। तो इसलिए मैं समझता हूँ वो शाहीन शाह अफरीदी ने सबसे बड़ी मिस्टेक की थी। डेथ ओवर्स में आपको अपना थर्ड मैन और फाइन लेग पीछे रखना चाहिए, क्योंकि बैट्समैन आपको जाहिर बात है पता है एक आधी बॉल मिस टाइम भी कर जाता है, फिर वो हवा में बॉल खड़ी हो जाती है, फिर जाके वो थर्ड मैन या फाइन लेग का फील्डर कैच पकड़ लेगा आराम से। तो ये सबसे बड़ी लाहौर कलंदर्स ने मिस्टेक की थी। अब देखते हैं आने वाले मैचेस में लाहौर कलंदर्स कैसा परफॉर्म करती है। भाई खुदा का वास्ता टॉस जीत के पहले बॉलिंग कर लो, इस बार आप लोगों की बॉलिंग मिस फायर कर रही है। अगर लाहौर कलंदर्स पहले टॉस जीत के बॉलिंग करेगी और सेकंड इनिंग्स में रन चेस पे जाएगी, और अगर वो अपने एक या दो मैचेस जीत जाएंगे तो उनका कॉन्फिडेंस वापस आ सकता है। राइट नाउ ये डिफीट जो है, तीसरा डिफीट, दिस विल हर्ट लाहौर कलंदर्स अ लॉट। तो चले आज के लिए इतना ही। मेक श्योर करें इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।